हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे खांसी के घरेलू इलाज के बारे में। वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सूखी खांसी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है क्योंकि खांसते खांसते पेट और पसलियों में दर्द हो जाता है। वैसे तो खांसी जुखाम या फ्लू के कारण होती है, लेकिन कई लोगों को मौसम बदलने के कारण भी खांसी होती है। अगर आप लंबे समय से सूखी खांसी से परेशान हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको घर के बने घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊंगी, जिससे आपकी खांसी में जल्दी ही आराम पड़ेगा। पहला है शहद। जैसे कि आप जानते ही होंगे, शहद हमारी बॉडी के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। उसी तरह शहद हमारी खांसी के लिए भी एक रामबाण उपाय है। शहद खाने से सिर दर्द, थकान तो मिटती है, साथ ही हमें खांसी से भी छुटकारा मिलता है। अगर आप 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस और 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर पिए तो इससे आपकी खांसी में जल्द ही आराम मिलेगा। और ये नुस्खा आपको सुबह और शाम के टाइम अप्लाई करना है। दूसरा है अदरक। जैसे कि आपको पता ही होगा, अदरक का इस्तेमाल खाने में, चाय में कितना किया जाता है, क्योंकि इससे हमारा खाने का स्वाद और चाय का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और जिन लोगों को शुगर की प्रॉब्लम होती है उन्हें तो अदरक की चाय ज़रूर पीनी चाहिए, क्योंकि इससे शुगर में आराम मिलता है। अगर आप 1 गिलास गर्म पानी में पिसा हुआ अदरक और थोड़ा सा पुदीना मिलाकर पिए तो आपको खांसी में जल्दी ही आराम मिलेगा। तीसरा है काली मिर्ची। काली मिर्ची का इस्तेमाल भूख को बढ़ाने के लिए किया जाता है और साथ ही ये हमारे वजन को कम करने के लिए भी हेल्पफुल होती है। काली मिर्ची से कैंसर जैसी समस्याओं से भी बचाव होता है और काली मिर्ची खांसी से छुटकारा दिलाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। अगर आप 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाकर पीते हैं तो इससे आपकी खांसी में जल्द ही आराम मिलेगा। काली मिर्ची का पानी आप रोज़ाना 1 या 2 कप पी सकते हैं। फोर्थ है हल्दी। जैसे कि आप सब जानते ही होंगे, हल्दी हमारे मसालों का एक महत्वपूर्ण अंग है। हल्दी का इस्तेमाल हम फेस पे ग्लो लाने के लिए करते हैं और साथ ही जब हमें कहीं चोट लग जाती है तो हम इसका इस्तेमाल दवाई के रूप में भी करते हैं। अगर आप 1 गिलास गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पिए तो इससे आपकी खांसी में जल्द ही आराम मिलेगा। हल्दी वाला दूध हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसका सेवन आप डेली कर सकते हैं। इससे आपकी खांसी को जल्दी ही आराम मिलेगा। पांचवा है गुड़। गुड़ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है क्योंकि गुड़ से हमारी पाचन क्रिया स्वस्थ रहती है। अगर आप खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाते हैं तो इससे आपका खाना जल्दी हजम होता है और पाचन क्रिया सही प्रकार से काम करती है। गुड़ खांसी से भी छुटकारा दिलाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आप पिसे हुए गुड़ में आधा प्याज मिलाकर 2-3 बार खाएं तो इससे आपकी खांसी में जल्द ही आराम मिलेगा। अगर आप भी अपनी खांसी को जल्दी से ख़त्म करना चाहते हैं तो आप इन 5 चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ दिन में 2-3 बार करें और अपनी खांसी से छुटकारा पाएं। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।